ਕਿੰਚਲੀਏ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨੈਵੀਗੇਟਰ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨਸ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਲਿਮਿਟਡ, ਜੋ ਕਿ SCO 437-438 ਸੈਕਿੰਡ ਫਲੋਰ सेक्टर 35C चंडीगढ़ विखे है। इमीग्रेशन के खेतर विच नेविगेटर ओवरसीज एक जानिया मानिया नाम है। वीना गोयल जी जो कि नेविगेटर ओवरसीज दे MD ने, इन्हां दे कोल 25 सालां दा लंबा तजुर्बा है। हमेशा बच्चों नूं गाइड करन लई तैयार रहिंदे ने। साडी टीम ने नेविगेटर ओवरसीज दे स्टाफ नाल गलबात कीती। ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਸਟਾਫ ਬੇਹੱਦ ਮਿਹਨਤੀ ਅਤੇ ਤਜੁਰਬੇਕਾਰ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੇ ਨੈਵੀਗੇਟਰ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਦੀ MD ਮੈਡਮ ਵੀਨਾ ਗੋਇਲ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਨੈਵੀਗੇਟਰ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਲਿਮਿਟਡ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ। ਬ੍ਰਾਂਡ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਦੇਰ ਆਰ ਲੋਟ ਆਫ ਕਾਉਂਸਲਰਸ ਔਰ ਆਪ ਯਹਾਂ ਪਰ ਕਾਉਂਸਲਰ ਕੀ ਸੇਵਾਏਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਸੇ, ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੇਂਗੇ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਭੇਜਣਾ ਹੋਤਾ ਹੈ या किसी ने PR लगानी होती है तो उसमें काउंसलिंग का बहुत बड़ा रोल होता है और उसके लिए आप लोग फ्रंट डेस्क के ऊपर काउंसलिंग करते हैं और पिछले लंबे समय से कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? सर, मैं जितने भी पेरेंट्स और स्टूडेंट्स हैं उनको अपना एक मैसेज देना चाहूंगी कि अगर आप नेविगेटर ओवरसीज के बारे में अगर आपने गूगल करके देखा होगा तो हमारी कंपनी 25 साल पुरानी है। तो पिछले 25 सालों से जो वीना मैम है वो बच्चों को एक बेहतर करियर की तरफ जो कहते हैं कि आप मूव कर रहे हैं, कोर्स सिलेक्शन से लेकर के यूनिवर्सिटी सिलेक्शन से लेकर के कंट्री सिलेक्शन तक के सारे हम ऑप्शंस बच्चों को देते हैं ताकि उनकी बेटर फ्यूचर सेटलमेंट हो सके। और सबसे बड़ी बात है कि ये लोग पिछले 25 साल से पारदर्शी काम है इनका और इन्होंने बहुत ही जो है स्मूथली काम किया। बिल्कुल बिल्कुल सर, क्योंकि देखिए जैसे नेविगेटर का नाम ही यही है कि आपको नेविगेट करना, आपको एक दिशा दिखाना, तो हम पिछले इतने सालों से बच्चों के साथ यही करते आ रहे हैं कि उनके बेहतर फ्यूचर के लिए हम उनको नेविगेट करते आ रहे हैं। मैडम, यू आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ नेविगेटर एंड यू आर ऑन फ्रंट डेस्क एंड यू आर एज अ काउंसलर, व्हाट विल से अबाउट दिस नेविगेटर? सर, एक्चुअली हम 25 सालों से एक सेम इमिग्रेशन में काम कर रहे हैं एंड वीना मैम हैज़ अ 25 ईयर्स ऑफ वर्किंग एक्सपीरियंस इन द सेम फील्ड। सो हम बच्चों को यही कहेंगे कि हमने 25 सालों से आपको गाइड किया है, देन डेफिनेटली हम आगे भी आपको अच्छा गाइड करेंगे। Navigator is also providing IELTS to the students and we are going to talk to their teacher. But what will say IELTS mein jaise aap log personality development, mind setup, body language aur bachchon ko akela English hi nahi balki unko ek aise insaan bana dete hain ki unhone bahar ki country mein jana hota hai, naye logon se milna hota hai aur unka IQ itna zyada badh jaye। सो वी आर नेविगेटर्स, हमें क्लियर करने की कोशिश करते हैं मिसकंसेप्शन दैट पीपल थिंक IELTS इज ओनली अबाउट इंग्लिश। आई थिंक इट्स नॉट ओनली अबाउट इंग्लिश। वी ट्राई टू क्लियर द मिसकंसेप्शन हियर दैट इट्स ऑल्सो अबाउट पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, योर कॉन्फिडेंस, टू बूस्ट योर मोरल्स, एंड वी आर नेविगेटर्स आर प्रोवाइडिंग ऑल ऑफ इट। एंड एज फार एज योर हेड इज कंसर्न, शी इज ऑन फ्रॉम दैट टाइम व्हेन पीपल डोंट नो अबाउट IELTS, व्हाट इज द IELTS? Before 2000, she is in this field, and that's the reason that they know much more about this. Yeah, she's a very hard-working as well as an experienced woman, and she pays attention to each and every student, to each and every file, that what the student needs, what can be done to make them successful. And the main thing is that under one roof, you join IELTS, you take your study visa, you take your PR, everything is there, because from last 25 years, there are a lot of links. Lot of students they are in foreign countries and that's the Navigator is also not in only Punjab, India, but Navigator is in Canada, Navigator is in Australia. There is lot of students who are already set. Yeah, we do provide everything. We provide IELTS, we provide counseling regarding your files, we provide counseling regarding Duolingos. We provide everything. For example, Duolingo started during the COVID period and it's fairly new, but we have an experienced staff here and we do provide classes for that also. But the people say ki aajkal files nahi lag rahi, visas nahi aa rahe, lekin navigators ke jo visas hain wo badi tezi se aa rahe hain aur yahan par ek bhi ye cheez nahi hai। क्या कारण है कि आपकी फाइलिंग में इतना दम है, आप लोग सिंटेक्टिकली इतना ज़्यादा पॉइंट हो जाते हैं, या आप लोग फाइल्स ही वे चूज करते हैं जिनमें आपको श्योर होता है कि ये फाइल्स हैं जो खुलक जाए? डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन और प्रोफाइल पे डिपेंड करता है। ऑब्वियसली हमारी नेविगेटर्स की टीम इतनी स्ट्रांग है, हमारा हार्डवर्क है, हर चीज़ बच्चों से पूछ के कन्फर्म करके कि हाँ
कि मतलब उनके फंड सब कुछ अच्छे से हम लगाते हैं. और यस, हमारे बहुत वीज़ाज आए हैं यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया. अब एंड व्हाट यू से दिस इज 25 इयर्स एक्सपीरियंस ऑफ योर हेड हु इज हेडिंग यू. यस, वीना मैम हमारे हेड जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, उनकी हेल्प से, उनकी गाइडेंस से 25 इयर्स से हमारी ये कंपनी चल रही है. और फाइलिंग टीम में जो हेड हैं, तनुजा मैम, एडमिशन में नेहा मैम, सारे सब हमें गाइड करते हैं. काउंसलर्स हमारे इतने स्ट्रॉन्ग हैं कि प्रोफाइल इतनी अच्छी उठाते हैं. और जितने भी स्टूडेंट्स हैं, हम सब पे वर्कआउट करते हैं और सबके वीज़ाज, हम मोस्ट ऑफ दी हमारे वीज़ाज पॉजिटिव जाते हैं. मैडम, 25 साल पुरानी कंपनी जिसमें हम देख सकते हैं कि धड़ाधड़ जो वीज़ाज आ रहे हैं, और एक ही छत के नीचे पहले लोग बच्चे आते हैं, आईलेट्स करते हैं, आईलेट्स करने के बाद यहीं से स्टडी वीज़ा लाते हैं. मतलब एक बार वो नेविगेटर के नीचे आ जाए तो फिर वो फॉरेन में जाकर, क्योंकि वहाँ भी नेविगेटर बहुत बड़ा नेविगेटर है, देर आर लॉट ऑफ स्टूडेंट्स, 25 साल का पुराना तजर्बा है नेविगेटर्स को, और वहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स गए हुए हैं, तो एक वहाँ भी एक नेटवर्क बना हुआ है. क्या कहना चाहिए सर? एक्चुअली देखिए, जो हमारे मैम है उनका 25 साल का एक्सपीरियंस है, वीना गोयल. ठीक है, बच्चा आता है, मतलब हम एक बच्चे को बच्चे की तरह ट्रीट नहीं करते. वो जब आता है हमारे पास, स्टार्टिंग से लेके उसका एंड तक, बच्चा जब बाहर में चला जाता है, कोई भी उसको हेल्प की जरूरत होती है, वो दिन रात कभी भी फ़ोन कर सकता है. मैम हमेशा उसका फ़ोन उठाएंगे अगर मैम बिजी है. स्टाफ में कोई भी बच्चा, कोई भी स्टाफ का मेंबर फ़ोन उठा के उसकी जो भी क्वायरी है वो हम सॉल्व करते हैं. तो मतलब इस बच्चे को हम एक क्लाइंट की तरह नहीं, एक जैसे होता है ना कि अपना पर्सनल रिलेशन बना के वो बच्चा यहाँ से निकलता है. मैडम, सबसे बड़ा जो रोल है काउंसलर्स का है, और आप काउंसलर्स, पहले जो भी पेरेंट्स आते हैं वो लोग गाँव से आते हैं, दूर दूर से आते हैं, उनको आप काउंसल करते हो, उनका माइंड सेटअप देखते हो, उनको गाइड करते हो, और गाइड करने के बाद देखते हो कि क्या चीज़ वो चाहते हैं, क्या उनके बच्चों की रिक्वायरमेंट है, और कैसे वो बढ़िया तरीके से जा सकते हैं. क्या कहना चाहिए सर? सबसे पहले तो हम क्लाइंट्स की ना डिटेल्स लेते हैं कि एक बच्चा कौन सी कंट्री में जाना चाहता है, अपने अपने फ्रेंड सर्कल के पास जाना चाहता है, अपने रिलेटिव के पास जाना चाहता है. तो जो मोस्टली मैं तो जो बच्चों को गाइड करती हूँ कि बच्चों सिर्फ और सिर्फ बाय हुक वीज़ा, मतलब कि उनके पास वीज़ा, जो मैम भी है, मैम पहले बच्चे का देखते हैं कि वीज़ा कहाँ से आ सकता है, क्योंकि हम ये चीज़ ही देखते हैं कि बच्चे के रिलेटिव कहाँ पे है, फ्रेंड सर्कल कहाँ पे है. पहले हम देखते हैं कि वीज़ा कहाँ से आ सकता है, फिर देन हम उसके अकॉर्डिंगली फर्स्ट प्रेफरेंस हम बच्चे की ही लेकर चलते हैं कि बच्चा कहाँ पे जाना चाहता है. उसके बाद हम बच्चे को गाइड करते हैं कि आपका यहाँ से वीज़ा आ सकता है, पहले आप वीज़ा लो, देन उसके बाद मूव ऑन हो जाना आप उसके आगे, जहाँ भी अपने फ्रेंड सर्कल के पास जाना चाहते हो हम मूव ऑन हो जाओ. इज कंसर्न, जैसे आप कनाडा के कॉलेज, ऑस्ट्रेलिया के कॉलेज, यूके में बच्चों को गाइड करते हैं, पीआर के लिए उनका हेल्प करते हैं, क्या कहना चाहेंगे कि नेविगेटर जो एक ब्रांड बन चुका है 25 इयर्स पुराना, और जिसका काम ही ऐसे है कि पारदर्शी ढंग से साफ सुथरा काम करना, क्या कहना चाहेंगे? जैसे हमारे पास स्टूडेंट्स आते हैं, बोलते हैं कि हमारे पीआर नहीं लगेगी, किसी ने हमें गाइड कर दिया है, तो हम कहते हैं कि नहीं, हमारे पास हैं कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो जिसमें मैम का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है लास्ट 25 इयर्स से, हम उनको गाइड करते हैं, उन बच्चों की पीआर भी आता है और वीज़ा भी आता है प्रॉपर तरीके से, और एडमिशन रिक्वायरमेंट लो से भी 5.5 पे भी वीज़ा है हमारे. और क्या समझते हैं आपकी ये मैडम का जो एक्सपीरियंस है लंबा, क्योंकि कई बार 7 बैंड वाले हैं जो वो भी रह जाते हैं, और 5.5 मैडम वाले गेम निकाल कर ले जाते हैं, क्या कहना चाहेंगे कि इसमें एक्सपीरियंस बहुत काउंट करता है, और मैडम जैसे फॉरेन कंट्रीज में जाते रहते हैं, वहाँ के रूल्स रेगुलेशन फॉलो करते रहते हैं, उनके साथ टच में रहते हैं, तो ये भी बड़ा कारण है. तो ये सबसे मेन है कि हाँ, एक्सपीरियंस भी होना चाहिए और आपको गाइडनेस होनी चाहिए प्रॉपर तरीके से कि किस कॉलेज में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो आप. उसमें मैटर नहीं करता कि आपके 7.5 हैं कि 5 हैं, 5.5 हैं, वो मैटर करता है कि बच्चे की प्रोफाइल आप और कैसे स्ट्रॉन्ग कर सकते हो. अगर उसमें कुछ है, अगर हमें लगता है कि ये फाइल बहुत वीक है, इसमें कोई कोर्सेज वगैरह कुछ ऐड ऑन करना है बच्चे को करवाओ, तो हम करवाते हैं स्टूडेंट्स, तो उसमें स्ट्रॉन्ग बनती है कॉलेज वाइज प्रोफाइल. आई एम आशना एंड आई एम टैली कॉलर हियर फ्रॉम लास्ट 2 इयर्स. चलो चलिए प्रदेश प्रोग्राम, थोड़ा स्वागत है. आज असि आए हैं नेविगेटर, एक ऐसा ब्रांड जो पिछले 25 सालों तो सेवा करता आ रहा है इमीग्रेशन के फील्ड के, और हम रीसेंट आईलेट्स का जो है स्टडीज वो भी इतने चालू ने, और देर आर ब्रांचिज आलसो, और कोई भी बंदा फ्रेंचाइजी भी लेना चाहता होगा नेविगेटर की, पढ़िया लिखा हो, मेहनत वाला हो, मैडम वो भी कंटैक्ट कर सकता. असं गल कर रहे हैं वीना मैडम की, जिन्होंने अपनी जिंदगी के 25 साल जोड़े है इस चीज़ में दिते हैं कि अज सैकड़ों की गिनती के स्टूडेंट्स जोड़े है बहर जाके हरेक देश के नेविगेटर का नाम है, चाहे वह कनेडा हो, चाहे आस्ट्रेलिया हो, इंग्लैंड हो, जर्मनी हो, जिहड़े भी मर्जी आपां देश की गल कर लईए, उस देश के नेविगेटर के नेविगेटर बैठे हुए हैं, और मैडम के नाल इन टच
हमेशा मतलब उन्होंने ग्रुपों के इन्होंने अटैच ने जो भी बच्चे गांह जाते हैं उन्होंने भी एक नैटवर्क बनता असं गल करना चाहवागे मैडम विना दे नाल और नई पीढ़ी उन्होंने बेटे जेडे कि होनहार और इंटैलीजेंसी के नाल इस फील्ड आए ने नाल असं दोनों गल करना चाहवागे मैडम थोड़ा और बड़े थोड़ा दोनों का स्वागत है साडे स्पैशल शो च। जो सफर है अज के नैविगेटर ने पिछे मुड़के ने देखा बहुत सारे लोग आए बहुत तेजी चढ़ने वाले भी आए मंजिलों के उपर लेकिन नैविगेटर ने अपनी स्लो स्पीड के नाल अपनी मेहनत के नाल अगे वधे नैविगेटर और लोगों के लिए एक मार्गदर्शक बनया और हमेशा नैविगेटर ने साफ सुथरा काम किया और लोगों अपने नाल जोड़िया और लोगों की इमीग्रेशन के प्रति और जिस तरीके हम आईलैट्स के फील्ड से आए हो वो प्रति श्रद्धा पैदा की लोगों की कहना चाहो। देखो रिची जी जिदा तुम दसिया कि स्लो स्पीड के नाल ये मेरे वास्ते एक बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है क्योंकि फास्ट स्पीड तो कभी भी फट सकते हो तुम जिन्ना मर्जी पैसा ला लो ऐड के एकदम तो आ जाओ मार्केट पर मैं पता है मैं क्वालिटी नहीं दे सकती जिन्ना मैं ऐड की उन्ने बच्चे आए और उन्होंने 100% जो सर्विस तो सैटिस्फाई किया कि बच्चा कि यूनिवर्सिटी कि कंट्री वीज़ा लग सकता है सैटलमेंट चांसिस की है ये सारी चीज़ा देखते हुए मैं रिचल जी उन्होंने कोर्स सुजैसट करती हाँ कंट्री सुजैसट करती हाँ जिस तो स्टूडेंट का टाइम वेस्ट ना हो साडा टाइम वेस्ट ना हो जे ऑलमोस्ट असी देख लो 100% रिजल्ट देते हैं जेडे भी स्टूडेंट्स है मेरे जो 15 साल पहले गए हैं या 20 साल पहले गए या 25 साल पहले गए हैं मैक्सिमम साढ़े नाल इन टच होंगे है क्योंकि वह कहें मैडम तुम्हें साड़ी लाइफ बना ली है इस तो वर्दी है साढ़े वास्ते होर की हो सकता है कि जो बच्चा ये कह रहा है वो सानू याद करता है ये कोई एजेंटा वाला काम नहीं कि उन्होंने लुट लिया उन्होंने असी अपना काम करना उन्होंने सही राह दिखानी है यही साढ़ा काम तो जब मैं हर कोई फाइल फड़ ला तो मेरे भी वीजे रिजेक्ट होंगे ठीक है जिहड़ा बच्चा जिथे जा सकता है साडा काम है कि उन्होंने उत्थे वास्ते गाइड करना जिहड़ा बच्चा बिल्कुल ही नहीं जा सकता उन्होंने असी इत्थे फ्री ऑफ कॉस्ट आइस कराने वो कोई चार्ज नहीं असी लै रहे उन्होंने उस बच्चे का जिहड़ा जानदा सोच नहीं सकता जब असी उहदा वीज़ा करा दें तो नैचुरल पता नहीं किन्ने पिंडा तक साडी वाहवा ही जाती है सानू कोई पुट्ठी सिद्धी ऐड की लोड़ ही नहीं पैंदी है हूँ जिहड़ा स्टूडेंट एक्चुअली की है सर्विस देन का मतलब यही है कि तुसी उस बच्चे नू 100% कामयाबी दे नाल उहदी फाइल बनाई है उहदे वास्ते असी टाइम उन्ना डिवोट किया है हूँ स्टाफ इन्ना स्टाफ है जिन्हां ने काम करना है उहदे नाल मैं फाइनल फाइल आप देखदी हाँ उहदी SOP किद्दां बनी है बच्चे की कोई कमी तो है कि नहीं है कोई गैप है कि नहीं है उहदी इंटरव्यू प्रैपरेशन करानी जे US बच्चा जा रहा है तुसी ये देखो कि 20 साल पुराना साडे स्टाफ मैंबर जड़े है उस मेरे नाल हजे तक काम कर रहे हैं वो उन्होंने इंटरव्यू प्रैपरेशन कराते मिनट च वीज़ा निकलता साडा असी वीज़ा रिजैक्शन की तरफ जाते ही नहीं जी जी क्योंकि असी सर्विसिज इन्नी स्ट्रोंग दे रहे हैं मेरे ख्याल कोई भी बच्चा जड़ा है साढ़े तो डिससैटिस्फाई नहीं जाता। मैडम जिस तरीके दे नाल हुण आईलैट्स की तुसी गल की तुहाडे आईलैट्स दे जिहड़े टीचर्स हैगे आ ओह केवल आईलैट्स ही नहीं परसनैलिटी डिवेलपमेंट बॉडी लैंग्वेज बच्चों के जनरल नॉलेज हर चीज़ में ग्रूम कर देंगे और बच्चों जिदा उन्होंने एक नए कंट्री जाके अपनी लाइफ गुजारनी आ उन्होंने इतों ही पॉलिश करके तुम तोर देंगे हो कि जिद बच्चों अगे जाके प्रॉब्लम्स बॉडियाँ घट आदि रिची जी खाली वीज़ा लेना काम नहीं है वीज़ा भी मिल जाएगा पर उत्थे जाके कामयाब होना भी तो मेन चीज़ है बच्चे की इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए परसनैलिटी तो मतलब की है हाउ टू स्पीक किदा गल करनी है किदा बैठना किसी के नाल है ना ये सारा तुहाडे परसनैलिटी च आना है किदा खाना पीना सारा कुछ तुहाडी परसनैलिटी दे उहदे विच हुंदा है ते तुसीं इह जिहड़ा अपनी परसनैलिटी डिवेलपमेंट इंग्लिश भी कर ली कंप्यूटर भी तुहानूं आउंदा है सारा कुछ आउंदा है फिर तुस बाहर जाके बच्चा जिहड़ा साडा उह मार नहीं खांदा क्योंकि जॉब लैण वास्ते भी बच्चे दे कॉन्फिडेंस होना चाहीदा है जो 20 आवर्स वर्क परमिट दे रहे आ उहदा मतलब की है 20 आवर्स दे विच तुसीं पॉकेट मनी अपनी बना सको ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਆ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਪੋਸਟ ਸਟੱਡੀ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਦ ਇਹ ਫੁੱਲ ਟਾਈਮ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਜੇ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਹੋਏਗਾ ਜੋਬ ਠੀਕ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੁੱਲ ਟਾਈਮ ਕੰਮ ਮਿਲੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੈਟਲਮੈਂਟ ਦੀ ਤਰਫ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ। ਫਿਰ ਮੈਡਮ ਕੀ ਸੋਚੀਏ ਕਿ 25 ਸਾਲ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਔਰ ਤੁਹਾਡਾ ਫੋਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਆਪ ਜਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਐਮਬੈਸੀਜ਼ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹੋ ਔਰ ਐਮਬੈਸੀਜ਼ ਨਾਲ ਅਪਡੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਾਲਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਪਡੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਨਏ ਨਏ ਕਾਲਜ ਕਿਹੜਾ ਕਾਲਜ ਬੰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿਹੜੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰਾਫ ਘੱਟ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਿਗਾਹ ਰੱਖ ਕੇ ਮਤਲਬ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ
सिस्टम हैगा वो ऐसा कि जो इतों के आप गल कर लिए कि लोग करते हैं वह तो थोड़ी ए बी सी सी जी 25 साल पिछे छे तुम क्योंकि जी देखो जब असी मार्केट च रहना तो नैचुरल है सानू हर चीज़ के उपर अपना ध्यान रखना पैंदा किहड़े कॉलेजिज का वीज़ा सक्सैस रेट वधिया मैं मैक्सीम जो गवर्नमेंट कॉलेज करती हूँ जिन्हों के वीज़ा सक्सैस रेट की प्रॉब्लम नहीं आती नैचुरल है एम्बेसीज के नाल भी सानू टाई अप रखना पैंदा केड़ी एम्बेसी का रुझान कद किस तरफ ज़्यादा है तुहानू पता 10 साल तो जिहड़ा यू एस का वीज़ा नहीं लग रहा है बाइडन गवर्नमेंट आई जब बाइडन गवर्नमेंट पहुँच तो पहला ही जब इन्हों विनिंग चांसिस से कि मैं उस टाइम कहता सीगा कि हुण यू एस के वीज़े लगने और स्टूडेंट्स नू असीं पूरा इन्हों अवेयर करता सीगा हुण तुसीं देखो ट्रूडो गवर्नमेंट फिर आ गई है कैनेडा दे विच ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होंगी कि साडा जिहड़ा वीज़ा का जिहड़ा टाइम है किदां दा चलना है तो स्टूडेंट्स के फेवर से जिहड़ा भी टाइम है यूके इस टाइम वीज़ा दे रहा है आस्ट्रेलिया ने कहता अक्टूबर नवंबर से फ्लाइटा स्टार्ट हो जाएंगी और जैन फैब का इनटेक प्रॉपर जाएगा तो ये सानू मेरे ख्याल हर घंटे की न्यूज़ तो असं अपग्रेड हो रहे हैं नाल असी अपने फेसबुक वट्सएप ट्विटर के थ्रू स्टूडेंट्स नू असी हमेशा अवेयर कर रहे हैं जिन्नी भी अपडेशन आती है जिन्ना स्टूडेंट साढ़े नाल फेसबुक पर जुड़िया हुआ है या यूट्यूब पर जुड़िया हुआ है सारे नू असी अवेयर कर रहे हैं हर चीज़ वास्ते मैडम असं चाहवे कि असी उस यंग एनर्जैटिक बेटे नाल भी गल करिए बेटा जो छोटा जिहा बूटा 25 साल पहला तुहाड़े मदर ने लगाया सी अज शानदार पेड़ का रूप धारण करके वड्डा बन चुका है और तुसी भी इस फील्ड तुसी अपनी मदर नू मेहनत करदिआं नू देखिया होया है दिन रात की परवाह किए बिना उन्होंने सेवा की है कस्टमर्स के नाल इन्ना ज़्यादा फोन सुनने और इन्ना ज़्यादा इंटेंगल रहना उन्होंने हुण तुसी भी इस फील्ड च आए हो और मदर के कामों नू 10 गुना अगे वधा रहे हो क्योंकि तुसी मॉडर्नाइजेशन होर जिहड़ी चीज़ां मदर करती सी लेकिन उस तो भी अगे जा के नई एम्बेसीज नए लोगों के नाल कंटैक्ट नए चीज़ां कर रहे हो की कहना चाहोगे देखो जिदा इन्होंने 25 साल पहला काम स्टार्ट किया उस टाइम सिनैरियो वॉज वेरी डिफरेंट उस टाइम लोगों को पता नहीं होंगे बाहर जाने वास्ते अज की डेट के जोड़ा जवाक है साडे देश का पंजाब का हर कोई इच्छा रखता बाहर जाने की सो इट्स बिकम अ वेरी कॉम्पिटेटिव मार्केट तो मॉडर्नाइजेशन हैगी है हर बच्चे दे अपने अपने वॉन्ट्स ने साडा काम यही नहीं है कि असी बच्चों पार भेजिए आर गोल इज टू मेक करियरस असी करियर काउंसलिंग करते हैं मोर दैन वीज़ा काउंसलिंग जिहड़ा बच्चा साडे कोल आंदा है असी उन्हें गाइड करते कि किहड़ा कोर्स उन्हां लई वधिया है किहड़े कोर्स के जॉब प्रोस्पेक्ट्स वधिया ने की कर सकते हैं वो किहड़ी फील्ड दे विच करियर बना सकते हैं किद्दां वो सैटल हो सकते हैं बिकॉज जिहड़ा मेन एम हैगा बच्चों का बाहर जाने वाला दैट इज़ टू गैट सैटल्ड इन लाइफ वो कला यही नहीं सोचते कि असी बाहर जाना है वो सोचते हैं असी करियर बनाना सो दैट इज़ द गोल यू मीन टू से कि वाइट कॉलर जॉब तुसी चाहते हो कि बच्चे साडे जाके उधर लेबर ना करन बल्कि वाइट कॉलर जॉब करन उस नेटवर्क ते उन्हां नू लेके जांदे हो उस तरीके नाल उन्हां नू गाइड करदे हो डेफिनेटली जिहड़ा मेजर इशू जिहड़े बच्चे फेस करदे ने बाहर जाके उन्हां नू यही नहीं पता होंदा उन्होंने करना की है वो बस पहुँच जाते हैं इदां दा कोर्स ले लेंदे जिन्हां दा कोई फ्यूचर नहीं हैगा तां लेबर करदे रह जांदे आ असी उन्हां नू गाइड करदे ने उदां दे कोर्स जिहदे विच फ्यूचर हैगा जिहड़े नवे कोर्स आए ने जिन्हां दा हजे करियर बनना हैगा जिन्हां दी डिमांड हैगी है सो वी गाइड स्टूडेंट्स की वो कोर्स लो जिन्हां दे विच डिमांड है तुहाडी जब डिमांड होगी तां ही उन्हां नू वधिया जॉब्स मिलणगी और जिस तरीके 25 साल का एक्सपीरियंस के नाल तुहाडे नैटवर्क बने हुए है फेसबुक दे नाल अटैच आ सारे लोग जिहड़े गए आ सर्टिफाइड आ और तुहाडे लई भी वो हमेशा कोई बच्चे ने जाना बाहर अकोमोडेशन दी उन्हूं दिक्कत हैगी आ जॉब दी दिक्कत है कॉलेज बदलना उन्होंने तो तुहाडे जिहड़े उधर गए हुए तुहाडे नाल अटैच होकर लोग वो भी तुहाडी एक पावर बन के उन्होंने हेल्प करते डेफिनेटली जिहड़ा नैटवर्क हैगा जिद्दां हुण असी 15 साल तो वध वीज़ा लवा चुके हैं ऑलमोस्ट हर कंट्री हर सिटी के साडे बच्चे हैगे ने सो वो डेफिनेटली हैल्प करते हैं असी कई बार हुंदा साडा बच्चा जांदा है उन्हां दा कोई नोन नहीं हैगा उत्थे वी आस्क आवर ओल्ड स्टूडेंट्स की उन्हां दी हैल्प करो अकोमोडेशन लई एयरपोर्ट पिकअप वगैरह सो नॉट जस्ट वीज़ा काउंसलिंग पोस्ट वीज़ा सर्विसिज भी असं दें उन्होंने बच्चे इमीग्रेशन के कोई हैल्प की लड़ है जब ट्रैवल कर रहे हैं कोई भी चीज़ है वी आर ऑलवेज देयर फॉर आवर स्टूडेंट्स और पारदर्शी ढंग जो मदर ने अपनाया सीगा उसे नू लेके तुसी भी पारदर्शी काम करना चाहते हो और पैसे बनाना तुहाडा मोटो नहीं है बल्कि एक नाम बनाना जिहदा नैविगेटर का नाम सारा बनया वह नाम बनाऊगा अगे हाँ जी और आने वाले समय के जिदा बहुत जिहड़े एजुकेशनिस्ट है तुहाडे नाल जुड़ना चाहते हैं पंजाब दे विच हरियाणे च हिमाचल दे विच तां नैविगेटर की एक बहुत वड्डी टीम जिहड़ी हैगी आ वर्ल्ड लैवल की बनेगी उहदे च तुसी लोगों नू नाल अटैच करोगे जरूर जिहड़ा अज दी डेट दे विच नैटवर्क इज़ एवरीथिंग
जो थोड़ा नैटवर्क नहीं हैगा थोड़ी पहुँच नहीं हैगी सानू यह नहीं है कि वी डू नॉट वॉन्ट टू स्किप जो साढ़े कोई बंदा जुड़ना चाहता है वी आर देयर टू हैल्प साडा मेन मोटिव है सर्विस देना वी आर नॉट देयर टू मिंट मनी साडा काम है करियर काउंसलिंग देनी बच्चे सैटल करना वो नैटवर्किंग इज इंपॉर्टेंट अज की डेट के जिन्हें भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है हर कोई अपने नैटवर्क बधाने की पहुँच के हैगा कि अपनी पहुँच बधाइए जिनी पहुँच वध होनी है उन्ना बैटर सर्विस दे सकते हैं अज की डेट के मैडम थोड़ा और बेटे थोड़ा बहुत ज़्यादा धन्यवाद सानू समा दें जाते हैं मैडम की थोड़ा मैसेज रहेगा साडे देखने वाले सारे दर्शकों जिदा बच्चे ने कहा कि नैटवर्क की अजकल जरूरत है नो डाउट जो भी नवे बंदे जुड़ना चाहते हैं बेसिकली साडा जिहड़ा मेन परपज है जो 25 साल पहले मैं गोल लैके चली सी कि कोई भी बच्चा मिसगाइड ना हो पंजाब जिहड़ी प्रॉब्लम है कि जो बच्चे नू मना करता जाता है कि तेरा वीज़ा नहीं होना वो जाके अपने ठगी करा लैंदा है असी वो साडा जिहड़ा काम है उस ठगी तो बचाना है बच्चे नू वो अपना जिहड़ा उहदा ड्रीम है वो पूरा कर सके सही जगह जा सके और ठगी ना कराए अपने तो क्योंकि ठगी दे विच बच्चा आप भी उन्ना ही कसूरवार है जब उन्हें दस दिता जाता है कि तेरा प्रोफाइल ये इंप्रूव कर लो इतने वीज़ा होना है नहीं होना है तो उस जगह उस चीज़ को लैके वो चले तो कभी भी वो चीटिंग नहीं हो सकती और सही कंसल्टेंसी को जाए